नागिया सुनो, तुम भी कुछ ट्राई करो ना। क्या? मेरा मतलब है मेरा इश्क। मैं सब कुछ करने के लिए तैयार हूँ। पको मत, वरना नौकरी से हाथ धोने पड़ेंगे। हाय हाय, तुम्हारे लिए तो मैं जिंदगी से भी हाथ धोने को तैयार हूँ। अब देख मेरा प्यार, मैं तेरे वास्ते की लाया लिपस्टिक। लिपस्टिक? हाँ, इसे अपने हाथों से होठों पे लगाओ। बिना गले। काश कि मुझे पहले मालूम होता कि एक ही पटाखे के बाद तुम मुझे इतना चाहने लगोगी। मैं कम से कम 1 दर्जन पटाखे लेके आता। फंगे बदमाश, तेरी ये मजाक? मैं भी तेरा पटाखा फोड़। क्या कर रही है? छत पे दो। ओए होए। I think she likes me more now.